दोस्तों, ये लड़की दुल्हन के कपड़े पहनकर किसी घर से चोरी करके आती है और दुल्हन वाले कपड़े उतारकर जो सोना और रुपया होता है उसे अपनी पैंट से छुड़ाती है। फिर दूसरे कपड़े पहनकर रिक्शे का वेट करने लगती है। तब तक पुलिस वाला आ जाता है और उस लड़की से कहता है कि तूने एक लड़की को दुल्हन के कपड़ों में भागते देखा है क्या? लड़की कहती है, हाँ सर, मैंने देखा है, वो सीधे भागते हुए गई। पुलिस वाला जा ही रहा होता है कि तभी एक लड़का आता है और कहता है, सर, ये लड़की झूठ बोल रही है, मैंने इसे कपड़े बदलते देखा है। पुलिस वाला कहता है, क्या मतलब तूने कपड़े बदलते देखा? फिर वो लड़का कहता है, सर वो नहीं जो आप समझ रहे हैं, ये लड़की नीचे दूसरे कपड़े पहने हुए थी। फिर पुलिस वाला कहता है, पहले तू अपना बैग दिखा। वो लड़का बैग देखता है तो वो लहंगा और ज्वेलरी सब निकल आता है। पुलिस वाले ने उसके साथ क्या किया देखने से पहले वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वैसे आप कहाँ से है कमेंट में बता सकते हैं। फिर पुलिस वाला उसे थाने में ले जाता है।